जो मैंने माइक लगवाया है वो डिजिटेक का लगाया है और इसमें नॉइज़ कैंसलेशन अभी ऑन है। एक वीडियो और मैंने डाला है अपने यूट्यूब चैनल पे, तो उस पर आप देखोगे अगर, तो उसमें जो वीडियो रिकॉर्ड है या फिर जो वॉइस रिकॉर्ड है वो जो डीजे का इनबिल्ट माइक आता है वो सारी वॉइस उसी से रिकॉर्डिंग हुई है। उस वीडियो में नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा था, उसको अवॉइड करने के लिए तो मैंने ये डीजे का माइक खरीदा है और मैंने इंस्टॉल किया इसमें। बहुत इसमें नॉइज़ नहीं आई होगी। ये जो माइक के ऊपर मफलर आता है, बैंड मफलर, वो मैंने इंस्टॉल नहीं किया है और जल्दी जल्दी मैं लगाना भूल गया। हो सकता है कि उसकी वजह से भी आपको कुछ नॉइज़ आ रही हो। और कई बार क्या होता है कि बैंड मफलर कुछ हद तक नॉइज़ बहुत कम कर देता है। एक बार मैंने वीडियो रिकॉर्ड किया था, जैसा कि मैंने बताया आपको, भाई साहब उसमें तो गजब ही नॉइज़ था। मेरी आवाज़ कुछ आ ही नहीं रही थी उसमें, सिर्फ और इंजन की वॉइस ज़्यादा आ रही थी। इंजन का रोड नॉइज़ हो गया, विंड नॉइज़ तो मतलब उतनी स्पीड तो थी नहीं, तो विंड नॉइज़ का तो उतना पता नहीं चला, लेकिन काफ़ी था उसमें। और ये काफ़ी सिंपल सेटअप है। मैंने काफ़ी मॉडल बाइक रोड पे कहीं पे मैंने हेलमेट में जैसे कैमरा माउंट किया हुआ है और कहाँ पे मैंने माइक लगाया हुआ है। और ऐसा कोई दिक्कत है नहीं कि मतलब काफ़ी काम, मतलब कोई तामझाम नहीं है, ना आपको कोई वायर लगाना है ना कुछ लगाना है। अभी जो वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है वो 4K 60 FPS पर रिकॉर्ड हो रहा है। और पिछला वाला जो वीडियो डाला था मैंने वो रिकॉर्ड हुआ है 2K 50 FPS पे और ये है 4K 60 FPS। बाकी ये मेरा पहला ब्लॉग है माइक इंस्टॉल करने के बाद। मुझे खुद नहीं पता कि ये रिकॉर्डिंग कैसे हो रही है या फिर वॉइस मेरा कैसा कैप्चर हो रहा है वीडियो में, देखते हैं। आप ब्लॉगिंग स्टार्ट करना चाह रहे हो या फिर प्लान करो स्टार्ट करने का, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैंने पूरा बेसिक से जीरो से स्टार्ट किया है। एक खर्चा जो आपका बस लगेगा वो लगेगा आपके कैमरे में, क्योंकि मोटा खर्चा बस उसी में गया भाई। अराउंड 36,000 का मुझे पड़ा था ये कैमरा, वो भी ऑफर वगैरह लगाने के बाद। मैं जो यूज़ कर रहा हूँ कैमरा वो डिजिटेक सॉरी DJI का X-N5 Pro है मेरा। और मिड लेवल का लेना चाहो तो आप DJI X-N4 ले सकते हो या फिर GoPro ले सकते हो। लेकिन मैंने जब रिसर्च स्टार्ट की थी, मतलब मैंने कई सारे वेबसाइट पे जाके देखा था और कुछ वीडियोस भी देखे थे मैंने यूट्यूब पे, तो मुझे DJI X-N5 Pro बेटर लगा। मतलब कुछ महंगा तो था लेकिन बेटर था। मतलब बार बार इन्वेस्ट करने से अच्छा है कि आप एक बार इन्वेस्ट करो और आपका सारा काम हो जाए। बार बार पैसा लगाने का मतलब नहीं है कि आप एक बार 25-30 हज़ार रुपये का GoPro ले लिए, फिर उसके बाद आप सेटिस्फाई नहीं हुए तो 3 महीने बाद फिर आप एक और कैमरा लोगे। उससे बेटर है कि एक ही बार ले लो, वो बेटर है। अब इस DJI X-N5 Pro में बेनिफिट ये है कि आपको इनबिल्ट स्टोरेज मिल जाता है। तो मैंने अभी तक कोई मेमोरी कार्ड नहीं खरीदा है, तो इसका इनबिल्ट स्टोरेज आता है अराउंड 40 या 50 GB का है। तो मैं उसी को यूज़ कर रहा हूँ और उसी को यूज़ करके मैं रिकॉर्ड करता हूँ।
और फिर रिकॉर्डिंग होने के बाद मैं तुरंत अपने लैपटॉप पर ट्रांसफ़र कर लेता हूँ उसको। तो जो मेमोरी कार्ड के पैसे लगने थे वो मैंने माइक में लगा दिए। और माइक भी अगर आप चाहो तो DJI का जो माइक आता है वो ले सकते हो, लेकिन वो काफ़ी कॉस्टली पड़ रहा था मुझे अभी स्टार्टिंग में। और इसलिए मैंने डिजिटेक यूज़ किया, क्योंकि मुझे मोबाइल में भी यूज़ करने थे। अगर आप DJI लोगे तो फिर वो जो इनका जो इकोसिस्टम है कि DJI के कैमरे के साथ बिना रिसीवर के कनेक्ट हो जाता है, वो एक बेनिफिट है। आपको रिसीवर लगाने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर वही है कि फिर मोबाइल में रिकॉर्ड नहीं हो पाता। और कुछ वीडियोस जैसे अनबॉक्सिंग वगैरह के हैं तो उसमें क्लोजअप शॉट चाहिए होता है, तो वो फिर मैं अपना आईफोन से शूट करता हूँ। और वो शूट मेरे इस DJI XL5 Pro से नहीं हो पाता है, वो क्लोजअप शॉट नहीं हो पाते हैं। तो उसके लिए मैंने फिर ये डिजिटेक खरीदा कि मेरा दोनों पर्पज सॉल्व हो जाएगा, एक्शन 5 प्रो का भी और साथ में आईफोन का भी। जो भी हमारे व्यूअर्स हैं, अगर आपको समझ में आ रहा है कि लोकेशन कौन सा है तो कमेंट करना, और इस वीडियो को कोशिश करो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की, क्योंकि एरिया जो है ये काफ़ी फेमस हुआ है इधर कुछ। यूपी कॉलेज का नाम सुना होगा आप लोगों ने। अभी हाल ही में 1 हफ्ते पहले यहाँ पे एक स्टूडेंट ने दूसरे स्टूडेंट को गोली मार दी है, तो ये वही एरिया है। वैसे तो मैंने बता ही दिया आपको, अब क्या ही आप गेस करोगे। बने रहना भाई।